अल्हम्दुलिल्लाह देखते थे गाइस माशाल्लाह। ये हमारी देख नेक के माशाल्लाह 3 अंडे आ गए हैं वो प्यारे हो रहा। ये थोड़ा सा 1 मिनट के लिए रखे, ये रखे अल्हम्दुलिल्लाह, ये रखे माशाल्लाह, ये रखे अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी नेक की ब्रीड आ गई है तो मादी रखे फिर अंदर चले गई है, ये रखे गया। तो आप लोग मुझे कमेंट्स में बताया आपकी नेक की ब्रीड आई है कि नहीं अभी। शुक्रिया।